हर एग्जाम में रिपीट होते हैं संविधान के ये 10 सवाल, इन्हें अभी याद कर लो। संविधान दिवस कब मनाया जाता है? 26 नवंबर। विश्व का सबसे बड़ा संविधान किस देश का है? भारत। संविधान में कितने मौलिक अधिकार हैं? 6 मौलिक अधिकार। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉ. राजेंद्र प्रसाद। मूल संविधान किन भाषाओं में लिखा गया था? हिंदी और अंग्रेजी। संविधान सभा का गठन कब हुआ था? 6 दिसंबर 1946। संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946। संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? डॉ. सच्चिदानंद सिन्हा। संविधान बनने में कितना समय लगा? 2 साल, 11 महीने, 18 दिन। संविधान बनाने में कुल कितने रुपए खर्च हुए थे? लगभग 64 लाख। ऐसी ही जरूरी जानकारी के लिए फॉलो करें